ऐसा कुरान का वो कौन सा लफ्ज है जिसको पढ़ने से तमाम जो जादू है ना वो बेअसर हो जाता है हदीस के मुताबिक। वो कुरान का ऐसा लफ्ज है। नहीं पता सर, थोड़ा सा सोचो। नहीं आइडिया, नहीं आइडिया? नहीं आइडिया नहीं। वो लफ्ज मैं आपको बता देता हूँ। वो लफ्ज है इन्नल्लाहा सायूब तिलु। ये वर्ड है, इसका मतलब है कि ए अल्लाह मुझ पे जितने भी असरात है ना उनको बेअसर करते हैं।